सारा मैं आराम किया तो सारा भाई आ गया ट्रक अपना दिखाऊंगा भाई थाने अभी वो घोड़ो ठीक भाई स्टार्टिंग में थोड़ी सी प्रॉब्लम है अंदर घूमो काम करे भी थाने घूमो दिखावा क्या करे ओला रे घूमो काम करना है मैं स्लिप ले गया हूँ दिखावा भाई ऊपर भाई घूमो हाँ स्लिप ना करना है चढ़ाना रे क्या प्रॉब्लम है यहाँ से होगी भाई कंप्लीट आओ स्टार्ट करके दिखाएंगे आपको हमें भाई निकलती स्टार्ट कर वहाँ भाई चढ़ चुका है तो स्टार्ट करेंगे इसको देखते हैं रेडी होगी कि नहीं होगी रेडी है भाई स्टार्ट